हिमाचल प्रदेश विधानसभा अध्यक्ष कुलदीप सिंह पठानिया ने आज विधानसभा परिसर में प्रेस वार्ता कर मणिमहेश यात्रा से जुड़ी जानकारी दी। उन्होंने बताया कि 24 अगस्त से 28 अगस्त के बीच चंबा जिले में भारी बारिश के कारण मणिमहेश यात्रा पर निकले अब तक 16 श्रद्धालुओं की मौत हो चुकी है। उन्होंने जानकारी दी कि इस दौरान यात्रा में करीब 15,000 श्रद्धालु शामिल थे, जो भारी बारिश और भूस्खलन के चलते जगह जगह रास्तों में फंस गए। कई स्थानों पर भारी वर्षा, पत्थरों के गिरने और रास्तों के बंद हो जाने से यात्री फंसे रहे। साथ ही उन्होंने बताया कि यात्रा मार्ग पर लगे लंगर भी भारी बारिश से प्रभावित हुए, जिससे भोजन, पानी और चिकित्सा सुविधा तक प्रभावित रही। उन्होंने कहा कि चंबा जिला प्रशासन, पुलिस और एनडीआरएफ की टीमें मौके पर पहुंची और राहत व बचाव कार्य शुरू किए गए, लेकिन खराब मौसम और दुर्गम पहाड़ी रास्तों के कारण कार्यों में भारी दिक्कतें आई। ऐसा है कि जो माननीय मुख्यमंत्री जी ने अंदर हाउस में कहा है, डेथ टोल है, जो डेथ हुई हैं, वो तो 16 के करीब जो है श्रद्धालु हैं, उनकी डेथ हुई है, जिसमें 4 आज हैं, 12 पहले की हैं, और जो आज ट्रेस हुई हैं 4। और कुल मिला के मतलब 24, 25, 26, 27 जब भारी बारिश हुई और चंबा जिला पर, विशेष रूप से हिमाचल प्रदेश के सभी हिस्सों पर, उस दिन क्योंकि चंबा में मणिमहेश यात्रा भी हो रही थी, तो जो नुकसान सारे हिमाचल प्रदेश में हुआ, चंबा इसलिए फोकस में ज़्यादा आया क्योंकि मणिमहेश की यात्रा भी उसी दौरान होती है और कृष्ण जन्माष्टमी का जो पर्व था वो तो हो चुका था, लेकिन राधा अष्टमी लास्ट है। तो लगभग तब भरमौर के अंदर लगभग 15,000 श्रद्धालु जो थे वहाँ पर जो थे वो भरमौर में जो इकट्ठे हो चुके थे, जिसमें कुछ ट्रैक में थे। सो कोई 9,500 के करीब लोग जो है वो हड़सर से पैदल ट्रैक है, ऊपर रनशो है, फिर गौरी कुंड है, फिर उसके बाद आखिरी पॉइंट जो है मणिमहेश जी का, वहाँ पहुँचते हैं। तो उस ट्रैक में बहुत सारे जो है श्रद्धालु भी थे और फिर वहाँ पर लंगर वगैरह भी लगते हैं, तो दूसरे हेल्थ की कैंप्स वगैरह हैं, सारे कुल मिलाकर 9,500। और जब राहत कार्य शुरू हुए तो 6,000 पहले से जो स्नान करके आगे थे वापस, वो भरमौर में थे, तो लगभग 15,000 ये लोग थे, 14,500-15,000, जिनको फिर रेस्क्यू करना शुरू किया। तो 29, 30 और 31 को कुल मिलाकर 12,500 लोगों को जो है सरकारी बसों के माध्यम से, प्राइवेट बसेस के माध्यम से, छोटी गाड़ियों की बसेस के माध्यम से, प्रशासन के द्वारा, सरकार के द्वारा जो है वहाँ से एवैक्यूएट किया गया। मैं भी जब मौके पर था तो दर्जनों बसें जो थी, सैकड़ों बसें वहाँ से मैंने भी जाते रास्ते में देखी। तो 12,000 के करीब एवैक्यूएट हुए। अब कुछ लोग जो है श्रद्धालु जिनकी 60 प्लस हैं, 55 प्लस हैं, कुछ बीमारी की वजह से चल नहीं सकते हैं, वो श्रद्धालु सर्विसेज है, सोशल सर्विसेज वाले, वो लोग कुल मिला के ये 1,000-15,000 के करीब सारे लोग होंगे, जिसमें श्रद्धालु भी हैं और ये सारे लोग हैं। लेकिन अभी रात को फिर भारी बारिश भरमौर में हुई और भरमौर की जो रोड कनेक्टिविटी है तो कुल मिला के ये 10 या 12 दिन भी जा सकता है जब भरमौर चंबा से कनेक्ट होगा। चंबा तो ऑलरेडी कनेक्टेड है विद पठानकोट, विद रेस्ट ऑफ द एरियाज। तो ये स्थिति है।